हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल होम कुक। तो आज हमारे घर आया है ये कीबोर्ड, और ये कीबोर्ड भेजा है सांची के चाचू ने सांची के लिए। तो चलिए हम इसे अनबॉक्स करके देखते हैं ये कैसा है। तो यहाँ मैं अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। सांची तो अभी स्कूल है, वो स्कूल से जब घर आएगी तो बहुत खुश हो जाएगी। तो इसे मैं खोल के देख लेती हूँ अभी। सो गाइस, तो ये है कीबोर्ड। 61 कीज़ है इसके अंदर, और साथ में इसके दिया है बुक स्टैंड, अडेप्टर। और आप चाहे तो इसे बैटरी से भी चला सकते हैं। अगर आपके यहाँ लाइट नहीं है तो आप बैटरी से भी चला सकते हैं, लेकिन इसमें 6 बैटरी लगेगी। तो यहाँ है बैटरी का ऑप्शन। तो मैं चेक कर रही हूँ कहाँ पे क्या लगेगा। तो ये अडेप्टर दिया हुआ है, इसमें खोल रही हूँ। तो और अब मैं इसे कनेक्ट करने के बाद मैं आपको सुनाती हूँ ये कैसा बजता है। और इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। आप चाहे तो इसे गिटार पे भी बजा सकते हैं, मतलब बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट के दिए हुए हैं। आप इसे चेंज कर करके आप बजा सकते हैं। तो अभी तो मुझे आता नहीं है, सांची को भी नहीं पता है। तो चाचू ने इसलिए भेजा है कि सांची बजाना सीखेगी। तो चलिए हम इसका स्टार्ट करते हैं, साउंड कैसा निकलता है। तो अभी मैं सेट कर ऑन किया है इसे मैंने। अब मैं इसे बजाती हूँ। वाव, इसका आवाज़ बहुत अच्छा है। तो आप सुन लीजिए इसका आवाज़। तो मैं अभी जाती हूँ, सांची को स्कूल से लेके आती हूँ, फिर देखती हूँ उसका रिएक्शन क्या है। गाइस, तो मैं सांची को घर ले आई हूँ। अब मैं देखती हूँ उनका रिएक्शन क्या है कीबोर्ड देख के। Oh my god. सांची घर आ गई है और उसे कीबोर्ड देख के इतनी खुशी हो रही है कि इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। तो हम लोग भी बहुत खुश हुए इसको खुश देख के। तो अब मैं अपने वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। सांची भी आप सबको कुछ बोल रही है। बाय बाय, टेक केयर। सो गाइस, इसका मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आपको बाय करना है तो आप वहाँ से लिंक को क्लिक करके बाय कर सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाय बाय एंड टेक केयर।